अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं उस्ताद साजिद अल मक्का मोटर गैराज ख़याम चौक सरगोदा से। हमारे पास प्राडो आई थी 2003-4 मॉडल थी 1 KD वाली। उसके इंजन में एक प्रॉब्लम था, ये आपको इंजन में दिखा रहा हूँ। ये उसका हेड प्रॉब्लम ये था कि उसके ना इंजन में ऑयल में डीजल जाना शुरू हो गया था, जिसकी वजह से उसमें कटिंग शुरू हो गई थी। कटिंग की हालत क्या थी आपको दिखाता हूँ। ये उसके मेन के पीस दिखा रहा हूँ आपको। ये सारे छीले गए थे, जितने भी मेन के पीस हैं। ये आपको दिखा रहा हूँ दूसरी साइड के पीस। ये थ्रस्ट वाशल और ये क्रैंक का मेन पीस, मेन वाली साइड के ये सारे स्क्रैचेस हो गए थे बहुत ज़्यादा। तो ये आपको क्रैंक अच्छी तरह से देख लें। ये बाकी इंजन का सामान, इंजेक्टर वगैरह और बाकी फिटिंग का सामान। तो प्रॉब्लम ये अच्छा किस वजह से आया था, इसका इंजेक्टर लीक था। ये आपको पिस्टन दिखा रहा हूँ, पिस्टन को कोई प्रॉब्लम नहीं था, ठीक है। ये उसके सारे पिस्टन 50 के ऑलरेडी पहले डले हुए थे। तो इसमें प्रॉब्लम इस वजह से आई थी, इसका इंजेक्टर लीक हुआ है। लीक होने के बाद सारा डीजल जाता रहा उसके अंदर, इंजन के अंदर, मतलब जिसको आप कहते हैं ऑयल सैम्प के अंदर जा रहा था उसका डीजल। डीजल होने की वजह से फिर इसका ऑयल पतला हुआ और उसमें स्क्रैचेस आने शुरू हुए। तो गाड़ी वाले को कैसे पता चला, ये मैं आपको बताता हूँ। ये गाड़ी वाले को ऐसे पता चला है कि गाड़ी में से एक अजीब सी साउंड आनी शुरू हो गई थी, टक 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 की साउंड थी। तो कस्टमर ने कहा जी इसको फिर ओवरऑल करें। इसका सिलेंडर ब्लॉक चेंज किया कंप्लीट। ये उसके पिस्टन वगैरह दिखा रहा हूँ आपको। तो ये हूँ मैं, उस्ताद साजिद, वर्कशॉप में बैठे हुए हैं। तो ये फिर उसका इंजन कंप्लीट किया। ये आपको इंजन का रिव्यू करवा रहा हूँ पूरा। ये सारा इसका इंजन ओवरऑल किया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसको आज इंशाल्लाह बाहर तो कंप्लीट हो गया है। इसको गाड़ी में इंस्टॉल करके स्टार्ट करेंगे। आपकी दुआओं का बहुत शुक्रिया, थैंक यू।